हाय दोस्तों, मेरा नाम है जोजो। मैं डिज्नीलैंड गया था। पता है वो कितना खूबसूरत है। टिकट भी खरीदी थी, बहुत से झूले लिए। इतना खूबसूरत था, मैं बहुत हैरान रह गया। आप भी विजिट करोगे क्या? रेनबो भी थी, बहुत सी स्लाइड थी और कुछ तो बहुत ख़तरनाक थी। वाह, मुझे बहुत मज़ा आ रहा था मगर मैं डर भी गया था। पता है वहाँ पे आइसक्रीम भी खाई थी, मज़े की थी और ठंडी ठंडी भी। मैं हूँ जोजो। मज़ा आया। डिज्नीलैंड खूबसूरत है, मुझे बहुत याद आएगा।